Hey guys, welcome back to my channel Viraksh Vlogs. So I hope you all are doing great at home. You're keeping yourself safe and staying healthy at home. So आज मैं आपके सामने वीडियो लेके आ रही हूँ अपनी बजीज़ की. So मेरे बजीज़ क्या करते हैं, because it's been around 15 days वो हमारे घर पे आए हुए उनको. So मैंने अपनी सेकेंड ब्लॉग में आपको दिखाया था मेरे फैमिली मेम्बर्स कौन कौन हैं. So one of them are the Budgies. If you have not seen that video before, please do go ahead, it is there in the description box. So अब मैं दिखाती हूँ कि वो क्या एक्टिविटीज़ करते हैं और अब हमने उन्हें बाहर निकालना भी शुरू कर दिया है. सो आई शो यू कि वो कैसे बाहर आते हैं और क्या क्या एक्टिविटीज़ करते हैं. ओके, सो हियर दे आर. यू कैन सी Mittu is the green one and Sweetie sitting at the back is the white one. अगर not so friendly with us because थोड़ा सा भी डर रहे हैं, जहाँ से भी आए हैं शायद वहाँ पे डर चुके हैं. बट हाय मिठू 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 मिठू. सो आई कॉल हिम मिठू एंड ही इज़ वेरी नॉटी. ये जब भी स्वीटी कुछ करती है उस एक्टिविटी में आ जाता है और उसको परेशान करना शुरू कर देता है. सो मैं देखती हूँ अगर मेरे साथ अभी वो कैसे बिहेव कर रहे हैं. मैं शो कर पाऊँगी आपको. ये देखो, ये देखो, जैसे मैंने मिठू की तरफ फिंगर करी, मिठू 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 स्टार्ट बाइटिंग मी फर्स्ट एंड देन स्टार्ट रनिंग. सी, अब आपको मैं दिखाती हूँ स्वीटी क्या करती है. स्वीटी थोड़ा सा स्टिल बैठी रहेगी. अगर उसको लगेगा कोई डेंजर है मुझसे तो वो मेरे को एकदम से बाइट करेगी, अदरवाइज़ वो नहीं करेगी. तो ये लोग अपने शायद हेयर श्रेड कर रहे हैं. आप देख भी सकते हैं इनके बाल हेयर श्रेड कर रहे हैं. शायद नए बाल आते हैं. मुझे इतना पता नहीं है कि बजीज़ के किस टाइम पे जो नए बाल हैं वो कब आते हैं, तो मैं वो आपको बता नहीं पाऊँगी. अगर किसी को पता है तो प्लीज़ बताइए मुझे कि ये क्या कारण है इनके हेयर शेड होने का. इज़ इट द डाइट आई एम गिविंग रॉन्ग और इज़ इट समथिंग डिफरेंट. सो अभी आप देख सकते हैं जो हम इनका खाना रखते हैं वो यही खाते हैं. मैं ग्रीन वेजिटेबल्स रखती हूँ इनके लिए बट वो खाते नहीं हैं. अब इनको आज इनका बाहर निकलने का टाइम आ गया है बिकॉज़ हम लोग इनको वंस इन अ डे थोड़ा फ्री छोड़ते हैं घर के अंदर ताकि ये घूम सकें, थोड़ा से अपने जो इनके पंख हैं वो थोड़ा खोल सकें. तो इसलिए बाहर आने का टाइम इनका आ गया है. लेट मी ट्राई टू गेट दैम. स्वीटी, मिठू, Mittu. Okay, get on my hand. Sweetie, you want? I want to out. You want to take them out? Oh yes. Okay. So अब सांची जो मेरी गुड़िया है वो इनको बाहर लेके आएगी. सांची, try. I'm sorry. Try. That's not. They want? She's trying her best. ये भागते हैं लेकिन जब बाहर आ जाते हैं तब ये बहुत फाइट करते हैं. मतलब पूरे रूम के अंदर हम इनको ये आ गया. Oh, I'm sorry, sweetie. You want to come? Now the Sweetie's turn. मैं आपको दिखाऊंगी कि ये कैसे खेलते हैं, कैसे फ्लाई करते हैं पूरे रूम के अंदर. सो ये आया मिठू. स्वीटी आप देख सकते हैं शायद इनको. सो गाइस अब इनका टाइम आ गया है केज के अंदर जाने का. इट्स बीन अराउंड 1.5 आवर. तो अब इनको भूख भी लगी है और ये लोग खाना भी ढूंढ रहे हैं. तो आई ट्राई टू पुट देम इनटू द केज सो दैट ये ईज़िली खा पी सकें.
हाँ, मैं अराउंड 1-1.5 घंटे के लिए ही हम लोग इनको बाहर निकालते हैं, क्योंकि अभी ये हमसे फ़ेमिलियर नहीं हुए हैं। जब ये हमसे थोड़ा सा फ़ेमिलियर या फ्रेंडली हो जाएंगे तो फिर शायद हम इनको लॉन्गर आवर्स के लिए बाहर निकाल पाएँ। बट अभी के लिए तो 1-1.5 घंटा ही मैं रूटीन जो है वो कंटिन्यू कर रही हूँ। So guys, thank you so much for watching my channel. Stay safe, stay healthy, take care, bye bye.